सबीन पप्पू, आप मुझे प्लीज माफ कर दें। मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया, मैं आपसे माफी मांगने आई हूं। मैंने बहुत गलत किया आपके साथ, बहुत इल्जाम लगाए, झूठ पे झूठ बोलती रही। आपको बेस बना के हमेशा मॉम को प्रोवोक किया, क्योंकि मैं जानती थी वो आपको पसंद नहीं करती। सिकंदर से रिश्ता तोड़ने के लिए मैंने बहुत गलत किया, मैं बहुत बुरी हूं, आप प्लीज मुझे माफ कर दें। तुम बुरी नहीं हो रबा, बेवकूफ हो थोड़ी। पहले तुम्हारे इस रवैये के पीछे लॉजिक नजर नहीं आती थी, जब तुम्हारे डैड ने सब कुछ एक्सप्लेन किया तो मुझे समझ आया कि एक आदमी तुम्हें अपनी मोहब्बत में बेवकूफ बना रहा है। मोहब्बत अक्सर हमें बेवकूफ ही तो बनाती है। आपने भी तो मोहब्बत की अपनी जिंदगी में। हाँ, लेकिन तुम में और मुझ में जमीन और आसमान का फर्क है। लेकिन आपने डैड की खातिर पूरी जिंदगी अकेले गुजार दी, कभी आगे क्यों नहीं बढ़ी? क्योंकि मैं कमजोर थी रबा, और मोहब्बत कभी कभी हमें कमजोर बना देती है। मैंने जिद की और अपने भाई की बात नहीं मानी। आपको क्या रिग्रेट नहीं होता इस बात का? मलाल होता है अपनों को दुख देने का, बहुत मलाल होता है। जिद की, सही वक्त पे शादी नहीं की, लेकिन एक बात का इत्मीनान कि मैंने उसे धोखा नहीं दिया जिसने मुझसे सच्ची मोहब्बत की थी, और ना ही वो धोखेबाज था। लेकिन मैंने जिससे मोहब्बत की वो धोखेबाज था, और मुझे इस बात की बहुत शर्मिंदगी है कि मैं एक ऐसा लाइफ पार्टनर चाहती थी जिसकी जिसकी नीयत ही मुझे लेकर साफ नहीं थी। आप ठीक कहती हैं, डैड जैसे शख्स के नाम पे तन्हा जिंदगी गुजारी जा सकती है, इसीलिए मैंने डैड से वादा किया कि अब मैं सिकंदर के साथ खलूस से रिश्ता निभाऊंगी। और मैं बहुत शर्मिंदा हूं इस बात पे कि मैं एक घटिया इंसान को अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहती थी, जो मुझे सिर्फ अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहा था।